हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो हमार वीडियो यार बहुत दिन के बाद आई से। तो हमार जिन जिन हमारी वीडियो में पहली बार आई हुई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली है और लाइक कर दी है वीडियो का और शेयर भी कर दी है अपन दोस्तन में। तो हम आज छत्तीसगढ़ में आ रहा एक काम से आ रहा तो ये पता लगी से एक दर्शनीय स्थल टाइप के है। का नाम है कि का नाम है यार, पेंडारी, कनक पेंडारी नाम है शायद। तो तुमको दिखा था नार अगारू की हमारे दृश्य का तब बने रहा। Udah, hai kan? अब दिखा दिखा क्या दिखी दिखी कोई मूड़ी क्या चला कहां दे रहा अरे कहां दे यार कहां है रे सारा वाले ना दो 5 किलो चलो चले आप चलो आगे चलो शेर की चाल बना रहे दिखा रहे ये देख रहा चल हां भाई ये बाइसन
जी हमने नहीं खा हम लोग आ रहे हैं इधर तो पूरा चलेगा दरियाई घोड़ा इसलिए लेकिन अभी वो नहीं निकला है ठंडे ठंडे दिखा जाएगा। हाँ रुके वाला वो दिख वाह सामने दिख वाह टाइगर चल भाई आजा चल चला चला दिखता वक्त लिया हाय कर ए वीडियो में हाय कर रही हाँ? चा काय साहब है और किधर चल सुस्कुरा हां जिधर रहा काम है दाऊ ये दाऊ तीन और दिखाओ इसका दिखा भाई जिधर रहा है साफ देखिए भाई ऐसा ऐसा लगा देंगे
पीछे हम बना चिट्ठू झूला नहीं है वो जल्दी खोजो भाई डर के लिए मैडम ठीक है जल्दी आ गया जल्दी तो हमें नहीं Hi, yeah.